फ्रेंड्स, माई सेल्फ विकास कुमार। रहने वाला मैं फतेहपुर ज़िले का बिनकी एरिया का सरकंडी गांव का रहने वाला हूं और मैं स्मार्ट वैल्यू एसोसिएट हूं। मुझको कुछ दिन पहले मेरे गले में बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम खांसी था, तो बहुत ये गीली खांसी थी, तो इतना मुझको लगा था पूरा मलगम वगैरह निकल आता था। तो मैं स्मार्ट वैल्यू एसोसिएट हूँ। मैंने वहाँ से सर ने मुझको बताया कि नरिश ब्रांड के बारे में मुझको बताया, बहुत अच्छा चीज़ है कफ एंड कोल्ड सिरप। तो मैंने कहा ठीक है सर, मैं इसको यूज किया। कल शाम को मैं यूज किया था धोड़क्कन, मुझको इसमें बहुत अच्छा बेनिफिट मिला, बहुत अच्छा। ये गीली खांसी, सूखी खांसी, कफ वगैरह, मलगम वगैरह जिसके ये चीज़ें बनता है उसमें बहुत अच्छा बेनिफिट करता है। मुझको बहुत दिक्कतें थी और इसने मुझको बहुत अच्छा बेनिफिट है, बहुत अच्छा आराम मुझको मिल रहा है। दोस्तों, इसके अंदर जटामांसी, पिपली का फूल, इस प्रकार से बहुत सारे जड़ी बूटियाँ इसके अंदर हैं और ये बहुत बढ़िया तरीके से पावरफुल अच्छा चीज़ है। और इसका मार्जिन भी दोस्तों बहुत अच्छा है। आप लोग भी इस्तेमाल करोगे तो आपको भी सर्दी जुकाम खांसी में, आज की डेट में देखिए सर्दियों का मौसम चल रहा है, अगर आप लोग उसको बहुत अच्छा इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट ये दे सकता है। ये कफ एंड कोल्ड सिरप बहुत अच्छा है, बहुत ही बेनिफिट यूज़फुल है। आप लोग भी इस्तेमाल करें दोस्तों, अपने परिवार वालों को आप इस्तेमाल करवाइए, अपने दोस्तों को इस्तेमाल करवाइए। थैंक यू दोस्तों, मुझको इससे बहुत बेनिफिट है। थैंक यू सो मच। जय जय स्मार्ट वैल्यू।